गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारे एसी की ये जो आउटडोर यूनिट है इसमें से कई बार नॉइज़ क्यों ज़्यादा आती है और वो जो नॉइज़ है उसको कम किस तरह से किया जाए। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि देखिए थोड़ी बहुत जो नॉइज़ है वो तो सभी आउटडोर यूनिट करते हैं। तो सबसे पहले जो है आप ये सुनिए। तो देखिए ये जो है गाइज ये नॉर्मल नॉइज़ है और आज का जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो बिल्कुल डायरेक्ट बना रहा हूँ, कोई माइक नहीं है, कोई एडिटिंग नहीं है, कुछ नहीं है। तो जो मैं सुन रहा हूँ वो आप सुन रहे हैं। अगर हेडफोन लगा के सुनेंगे तो और भी ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगा। तो ये जो एसी है गाइज ये फ़िलहाल चल रहा है और ये है सैमसंग का विंड फ्री 1.5 टन का स्प्लिट एसी। ये एसी मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा साइलेंट है। अगर ऐसा एसी आपको लेना है तो इसका बाइंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन एसी लेने से पहले मैंने इसका एक काफ़ी डिटेल रिव्यू बनाया है, वो रिव्यू आप जाके देखिए आई बटन या डिस्क्रिप्शन में। उसके बाद में ये जो एसी है इसको आप परचेज़ कीजिए। अभी हमने सुन लिया कि गाइज एक नॉर्मल एसी का जो आउटडोर यूनिट है वो कितनी नॉइज़ करता है। अभी हम बात करते हैं कि जो अबनॉर्मल नॉइज़ है, मतलब हद से ज़्यादा जो नॉइज़ है वो क्यों आती है। क्योंकि मेरा रिव्यू वीडियो देखने के बाद में कई लोगों ने कमेंट किया कि सर हमारा जो ये आउटडोर यूनिट है सैमसंग का है, एलजी का है, जो भी है, उसके आउटडोर में से जो नॉइज़ है वो बहुत ज़्यादा आती है। तो कई रीज़न्स जो है मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। और सबसे पहला जो रीज़न है वो है ये। तो यहाँ पे देखिए, लेट मी फोकस, ये देखिए, ये देख रहे हैं आप, दिस एक बार और देखिए ध्यान से। तो ये जो एसी गाइज लगता है हमारा, इसको हमेशा आपको रबर फीट के साथ में लगाना है। और सैमसंग में ये जो रबर फीट हैं ये एसी के साथ में आए हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि इंस्टॉलर्स जो हैं ये इन रबर फीट को छोड़ देते हैं। और रबर फीट अगर आप नहीं लगाएंगे तो क्या होगा कि ये जो मेटल टू मेटल है, देखिए ये जो मेटल टू मेटल है ये कांटेक्ट होगा और इसकी वजह से जो ग्राइंडिंग नॉइज़ है वो आपको एसी में से आएगी। दोस्तों एक गलत तरीके से इंस्टॉल किया हुआ एसी या फिर एक जो है हेस्टीली इंस्टॉल किया हुआ एसी कभी आपको अच्छा परफॉर्मेंस नहीं देगा और बार बार उसमें प्रॉब्लम जो है वो आते रहेंगे। इसलिए एसी के इंस्टॉलेशन के वक्त जो है आप ध्यान दीजिए। और इस तरह के रबर फीट अगर आपके एसी के साथ में नहीं आए हैं, देखिए यहाँ पे ये वाले, तो आप जो है इनको मार्केट में जाके परचेज़ कीजिए। कुछ ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, ये सस्ती चीज़ें हैं, लेकिन इससे जो है आपका एसी का नॉइज़ एंड वाइब्रेशन काफ़ी कम रहेगा। अब हम बात कर लेते हैं दूसरी चीज़। तो दूसरी जो चीज़ है वो है यहाँ पे, देखिए, लेट्स टेक अ लुक। 1 2 3 4 5 6। तो ये जो एसी आप इंस्टॉल करेंगे दोस्तों, इसमें आप ध्यान रखिए कि जो इसका माउंटिंग है उसमें आप कम से कम 6 बोल्ट जो है लगाइए। मैं देखता हूँ कई बार जो इंस्टॉलर्स होते हैं वो सिर्फ 4 बोल्ट के ऊपर जो एसी है वो लगा देते हैं और वो जो एसी है वाइब्रेट होते रहता है, जिसकी वजह से जो है नॉइज़ पैदा होती है। कई बार एसी गिरने का भी डर रहता है। और ये जो भी आप बोल्ट लगाएंगे, ये वाले, ये जो बोल्ट हैं ये आपके बिल्कुल टाइट जाने चाहिए। अगर बोल्ट आपके लूज़ जा रहे हैं, ठीक है, अगर बोल्ट आपका आसानी से जा रहा है तो आसानी से वो बाहर भी आ जाएगा। तो ऐसे बोल्ट का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आपकी दीवारें कच्ची हैं और अगर आपके बोल्ट आसानी से जा रहे हैं तो उसमें आप जो बड़ी जो रबर की जो ग्रिप आती है, जो पैकिंग आती है, उसको आप डालिए और फिर ये जो बोल्ट है ये लगाइए। तो कंप्लीट जो है आपको 6 बोल्ट लगाने हैं एसी में, जिसकी वजह से ये जो वाइब्रेशन है ये नहीं आएगा। आपको इस तरह के वॉशर्स भी यूज़ करने हैं, मेटल वॉशर्स मोटे वाले, ताकि जो एसी है ये सिक्योर रहे, एसी वाइब्रेट ना करे। ये हो गया दूसरा रीज़न। और जी हाँ गाइस, हम जो वीडियो है वो डायरेक्टली बना रहे हैं, आउटडोर एक्चुअली चल रहा है, देखिए। तो इसका जो नॉइज़ लेवल है ये इतना कम है कि हम कंफर्टेबली बिना माइक लगाए यहाँ पे बात कर सकते हैं, डायरेक्ट वीडियो बना सकते हैं। तो इससे जो है आप अंदाज़ ले सकते हैं कि ये जो सैमसंग का विंड फ्री एसी है ये कितना साइलेंट है। मैं आपको फ़ैन बताता हूँ, जूम करके देखिए। ठीक है जी, तो ये रही इसकी रनिंग वाली नॉइज़। अभी हम आते हैं तीसरे पॉइंट के ऊपर। और जो तीसरा पॉइंट है वो काफ़ी सिंपल है गाइस, ये है इसका कंडेंसर कॉइल। ये जो है दिस इज़ द कंडेंसर कॉइल। मैं आपको यहाँ से भी बताता हूँ। तो ये जो कॉइल है गाइस ये आपका एसी का साफ़ होना चाहिए। अगर कॉइल आपका गंदा है तो क्या होगा कि ये जो आगे फ़ैन लगा हुआ है ना, ये जो फ़ैन चल रहा है, इसको एयर सक करने में जो है प्रॉब्लम होगी और उसकी वजह से जो नॉइज़ है वो ज़्यादा आएगी, क्योंकि फ़ैन को मेहनत जो है
ज़्यादा करनी पड़ेगी। तो ये जो कंडेंसर कॉइल है इसको आप हमेशा साफ़ रखिए। साल में एक बार आप एसी को प्रेशर वॉश कर सकते हैं, जो मशीन से वॉश होता है वो कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस क्या होता है कि कई बार जो एसी के अंदर चूहे आ जाते हैं या फिर जो कीड़े मकोड़े हैं वो आ जाते हैं और जो कचरा होता है वो एसी के अंदर आके जो है रख देते हैं और वो जो कचरा है वो इस फ़ैन से टकराते रहता है, जिसकी वजह से भी एक्स्ट्रा नॉइज़ जो है ये जनरेट होती है। तो 3 यहाँ पे जो है बेसिक मैंने बातें बता दी जो आप खुद से चेक कर सकते हैं। अब मैं आपको कुछ एडवांस बातें बताना चाहता हूँ जो आप खुद से चेक कर सकते हैं, लेकिन उसको रिपेयर करने के लिए, उसको फिक्स करने के लिए आपको सर्विस सेंटर की जो है कॉल करना पड़ेगा। फिर भी आपके पास में ये जो नॉलेज है ये होना चाहिए ताकि जो सर्विस सेंटर वाले लोग हैं ये आपको बेवकूफ़ ना बनाएं। हो सकता है प्रॉब्लम छोटी सी थी लेकिन आपको चार्ज बड़ा लगा दिया, तो ऐसा ना हो, इसके लिए जो वीडियो है मेरे आप बिल्कुल ध्यान से पूरे देखिए। तो एडवांस्ड प्रॉब्लम के अंदर जो पहले नंबर का जो प्रॉब्लम है वो हो सकता है इस फैन से रिलेटेड। कई बार ये जो फ़ैन के ब्लेड हैं ये टूट जाते हैं या फिर जो फ़ैन है कहीं टकराने लग जाता है, इसके बेरिंग ख़राब हो जाते हैं, तो उसकी वजह से आपका जो नॉइज़ है ये ज़्यादा आ सकता है। दूसरी चीज़ हो सकती है कि यहाँ पे जो कंप्रेसर होता है, देखिए इसके नीचे होता है, ये जो मेटल है ना इसके नीचे कंप्रेसर होता है, तो वो जो कंप्रेसर है वो कई बार ढीला हो जाता है या फिर आप कह सकते हैं उसके जो माउंट हैं वो ख़राब हो जाते हैं, माउंट ढीले हो जाते हैं। तो कंप्रेसर अगर आपका हिलने लगेगा, वाइब्रेट करने लगेगा, तो वो यहाँ वहाँ जाके टकराएगा और उसकी वजह से आपको जो नॉइज़ है ये ज़्यादा मिलेगी। तो ये जो है 2 एडवांस बातें हैं रिलेटेड टू द नॉइज़ ऑफ एसी। इसके अलावा एक तीसरी बोनस चीज़ मैं आपको दे दूं, अगर आपके एसी में गैस कम है, ठीक है, गैस प्रेशर अगर कम है, तो कई बार आपके एसी में से जो है हिसिंग नॉइज़, मतलब ऐसे गैस जैसे लीक होने जैसी जो साउंड है या फिर एयर की जो साउंड है वो आपको ज़्यादा आती है और ये जो पाइप्स है इसके ऊपर आपको कई बार आइस भी दिखाई देगा। तो ये भी जो चीज़ें हैं ये आपको आपका जो सर्विस टेक्नीशियन है या फिर जो सर्विस सेंटर है वो यहाँ पे गेज लगाएगा और गेज लगा के आपको चेक करके देगा। तो ये 3 बातें जो हैं एडवांस चीज़ें हैं जिसकी वजह से आपके आउटडोर के अंदर जो है नॉइज़ ज़्यादा आ सकती है। इसके अलावा एक बोनस टिप मैं आपको दे दूं, आपका जो आउटडोर आप जब भी लगाइए इस तरह से शेड के नीचे लगाइए ताकि इसके ऊपर डायरेक्ट पानी, डायरेक्ट धूप का असर ना हो। उसकी वजह से क्या होगा कि आपका जो कंप्रेसर है उसको कम मेहनत करनी पड़ेगी, कंप्रेसर जल्दी कट होगा और डेफिनेटली कंप्रेसर कट होगा तो नॉइज़ भी आपकी जल्दी कट हो जाएगी, नॉइज़ आपकी बंद हो जाएगी। क्योंकि जो एसी है उसको मेहनत कम करनी पड़ेगी, कम आरपीएम के ऊपर कंप्रेसर चलेगा, नॉइज़ भी कम मिलेगी, आपके बिजली का बिल भी कम हो जाएगा। गाइज इस तरह के ये जो एसी हैं इससे रिलेटेड अगर आप और वीडियोस देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा मेरा एसी का प्लेलिस्ट। और ये जो सैमसंग का एसी है ना, इसका रिव्यू अगर देखना चाहते हैं तो उसका जो रिव्यू है यहाँ पे आ जाएगा, एक कार्ड आएगा, उसके ऊपर क्लिक करके आप इसका रिव्यू देख सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही गाइज, टेक केयर एंड हैव अ नाइस डे।